नाम उस्मान अमान है और आज हम एक शॉर्ट टूर के ऊपर सूर वैली आए हुए हैं। आई वाज गेटिंग अ लॉट ऑफ कॉल्स अबाउट खदूमी वाटरफॉल के हम वहाँ पे जाना चाहते हैं और काफ़ी लोग मेरे से उसके बारे में पूछ रहे थे। बेसिकली वो एक सीजनल वाटरफॉल है और पहाड़ का कुछ रास्ता ख़राब होने की वजह से वो वाटरफॉल ख़त्म हो चुका है, लेकिन उसके साथ एक नया वाटरफॉल बना है, तो आज हम उसे एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। सो ज्वाइन अस। तकरीबन 40 मिनट से हम लोग इस रास्ते पे चल रहे हैं। आधे रास्ते तक तो हम लोग गाड़ी लेकर आए, लेकिन उसके बाद रास्ता ऐसा था कि गाड़ी नहीं आ सकती, तो चल रहे हैं। अब देखिए कितना टाइम लगता है। सो फाइनली वी आर डन विद द हाइकिंग ट्रैक। तकरीबन हमें 1 घंटा लगा यहाँ तक आने में, लेकिन अभी इश्क के इम्तहान और भी हैं, क्योंकि असल जर्नी हमारी अब स्टार्ट होती है। तो चलिए। फाइनली बड़ी मुश्किल के बाद हम लोग सीधे रास्ते पे पहुँचे हैं। एक्चुअली हम लोग जो हैं वो गलत रास्ते पे आ गए थे, और मैं आपको दिखाता हूँ कि हम लोग किस रास्ते पे जा रहे थे। तो बेसिकली ये वो जगह है, ये मेरे सर के पीछे जो आपको पीक नज़र आ रही है, हम लोग यहाँ पे चल रहे थे। तो फिर हम लोग उतर के नीचे आए, ये सारा एरिया हम लोग नीचे आए, अब हम लोग मेन रास्ते के ऊपर आए हैं, और ये रास्ता आपका अब सीधा जा रहा है। तो आप अगर यहाँ पे आते हैं तो एक चीज़ मेक श्योर करें कि आपके पास लोकल टूर ऑपरेटर का होना बहुत ज़रूरी है। उसके बगैर इट्स इम्पॉसिबल टू रीच दिस प्लेस। एंड प्लीज़ बहुत छोटे छोटे बच्चे अपने साथ मत लाइए, रास्ता बड़ा ख़तरनाक है और आसपास कोई घर भी नहीं है, सो आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं।
सो गाइस 2 घंटे की हाइक के बाद हम बिलाकर यहाँ पे पहुँच चुके हैं एंड आई एम रियली थैंकफुल टू ऑल ऑफ माई फ्रेंड्स जिन्होंने इस ट्रिप में मुझे ज्वाइन किया. सो लेट्स नो देयर रिव्यूज अबाउट द प्लेस. हाँ, यहाँ आने के बाद हमें ये मालूम हुआ कि इस यूनिवर्स में अगर इससे अच्छी जगह कुछ हो सकती है तो हमें मरने के बाद जन्नत नहीं मिल सकती. थैंक यू जी अफजल साहब. जी शुजा Hi साहब. guys, this is Mohammad Shuja. I want to share my experience about the Soor Valley. हम लोगों ने ये 2 days का ट्रिप किया है यहाँ पर Soor Valley में and we were really confused about the locations जहाँ पर हमने visit करना था. लेकिन you can see behind me what a beautiful place it is. We have really enjoyed here. और मैं ये चीज़ शेयर करना चाहता हूँ कि हमारा जस्ट 2 दिन का ट्रिप था लेकिन हमने बहुत इंजॉय किया. यहाँ के लोग बहुत कोऑपरेटिव थे, उन्होंने बड़ा अच्छा हमें गाइड किया. एक छोटी सी सजेशन आपको देना चाहूँगा कि अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो आप कोशिश करें कि आपको कोई लोकल गाइड या यहाँ का लोकल ऐसा पर्सन कोई भी हो आपसे रिलेटेड, आपका फ्रेंड या रिलेटिव जो आपको गाइड कर सके. बाकी बहुत खूबसूरत जगह है, हमने बहुत इंजॉय किया. कम विजिट Soor Valley, enjoy. Thank you so much.